ये वाला एग्जॉस्ट मैं देने वाला था अपने भाइयों को 1000 रुपये के अंदर, देख लो। आगे भी देता रहूँगा, बट पूरा हुआ नहीं मेरा टारगेट 1000 लाइक्स का, तो इसलिए मैं ये अब दे रहा हूँ 1300 रुपये के अंदर। जो पहले आएगा उसको मिल जाएगा दिल्ली सत्यवती कॉलेज। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, मैसेज कर देना इंस्टाग्राम पे जिसको भी ये पहले चाहिए। 1300 रुपये में दिल्ली सत्यवती कॉलेज पे तुम्हें आना पड़ेगा और ये एग्जॉस्ट मिल जाएगा।